ठंड ज़्यादा बढ़ गई है, इसके बारे में पक्षी बात करते हुए कि आगे क्या प्लान करना चाहिए, हमें छुट्टी मना के घर पे रहना चाहिए या कुछ खाने कमाने भी जाना चाहिए। सुनिए दोस्तों इनकी बातें और कमेंट में बताइए किसी को समझ में आई हो तो। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी करते हुए जाना मित्रों।